वेलकम गाइस, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एडनारा वर्ल्ड में। तो आज हम आपको एक नई वीडियो लेकर आए हैं। एक्सपेक्टेड कटअप जियो आईटी पोस्ट कोड 903 बाय टीम एडनारा वर्ल्ड। इसमें हम एक्सपेक्टेड कटअप डिस्कस करेंगे टाइपिंग टेस्ट के लिए, और साथ में मैं आपको थोड़ा आइडिया फाइनल कटअप के बारे में भी दे दूँगा। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। जितने भी हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड एग्जाम्स है, HPSSC, HWPSSC, लेटेस्ट अपडेट्स, एग्जाम नोटिफिकेशंस, रिजल्ट सबसे पहले हम आप तक पहुंचाते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स, ढेर सारी सीरीज वीडियोस हमने बनाई हुई है, हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। बस चैनल को आप सब्सक्राइब करो, वीडियो को ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। तो काफ़ी स्टूडेंट्स, इससे पहले हमने एक वीडियो बनाई JOIT 817 पर, तो उसमें काफ़ी स्टूडेंट्स ने कमेंट मारा कि सर JOIT 903 की कटअप के बारे में एक वीडियो बनाई है। तो हमने ये वीडियो बनाई है एनालिसिस करके। तो चलिए शुरू करते हैं। एक्सपेक्टेड कटअप JOIT 903 बाय टीम एडनारा वर्ल्ड HPSC JOIT 903। देखिए इसमें टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो थी आपकी 82 थी। ओके गाइज, तो एक्सपेक्टेड कटअप जो टाइपिंग टेस्ट के लिए आपका रहेगा, जनरल UR अनरिजर्व की 52 से लेकर 57, और इसमें जो नंबर ऑफ पोस्ट थी गाइज जनरल की 36। तो उस हिसाब से हमने बनाया ही लगभग, जिसके नंबर इसके बीच में लाई करेंगे 53 भी जा सकती है, 4 भी जा सकती है, 5 भी जा सकती है, मतलब 52 से 57 के बीच में आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। तो अगर हम फाइनल कटअप की बात करें, इसमें आप प्लस माइनस 5 यानी कि अप्रॉक्सीमेटली +-5 नहीं बट 5 इसमें ऐडअप कीजिए। सपोज आपके नंबर 53 बन रहे फाइनल, तो +5 ऐड कीजिए, तो 58 से लेकर 60 के बीच में जो किया जाएगी फाइनल कटअप जाएगी। तो उसके बाद करते हैं जनरल AWS की। जनरल AWS में टोटल नंबर ऑफ सीट्स थी आपकी 10, तो इसकी जो कटअप जाएगी गाइस 51 से लेकर 56। और जनरल फ्रीडम फाइटर, वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर 50 से 55, और OBC अनरिजर्व्ड 51 से 54। और फाइनल कटअप आप रखिए +5, इसमें क्या कीजिए ऐड कीजिए। उसके बाद OBC BPL 49 से 53, SC UR 51 से 53, उसके बाद SC BPL 49 से 51, उसके बाद ST 50 से 52। और ST की जो टोटल नंबर ऑफ सीट्स थी गाइज वो थी आपकी 3। और उसके बाद अगर हम बात करें SC BPL की, वो भी थी 3। उसके बाद हम कब बात करें SC UR की, वो जो टोटल नंबर ऑफ सीट्स थी गाइज वो है इसमें 12 सीट्स है, टोटल 82 सीट्स जैसे कि मैंने आपको बताया। OBC UR की जैसे कि हम सभी जानते ही है 14 सीटें, और उसके बाद OBC BPL की 1 सीट। तो गाइज़ ये हमारे एक्सपेक्टेड कटअप बाय टीम एडनारा वर्ल्ड। अगर आपको अच्छी लगती है तो ठीक है, अदरवाइज़ इसमें ऐसा कुछ नहीं कि फाइनल एग्जैक्ट इतनी ही जाएगी, लेकिन ये हमने एक तरह से अपनी तरफ से एनालिसिस किया है कि इसके आसपास जाएगी। बाकी किसी के सेंटीमेंट को हर्ट करना हमारा उद्देश्य नहीं है। अब देखिए इसमें अगर मैं बात करूँ, जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट 82। ओके, इससे पहले आपका JOIT 817 हुआ, उसका भी अभी प्रोसेस पूरा नहीं हुआ, वो भी अभी चला हुआ है। तो इसमें जो हम कहेंगे एक तरह से जो JOIT वाले सिलेक्टेड स्टूडेंट्स उन्होंने भी इसको दिया होगा, तो कहीं ना कहीं कॉम्पिटिशन इसमें थोड़ा ज़्यादा होगा, इसलिए कटअप थोड़ी हाई जाने के चांसेस है। तो लगभग अप्रॉक्सीमेटली हमने आपको डाटा बता दिया कि इसके आसपास ही जो क्या जाएगी आपकी एक्सपेक्टेड कटअप जाएगी। और फाइनल कटअप +5 इसमें क्या कीजिए आप ऐड कीजिए। तो गाइज़ ये थी हमारी वीडियो जो एनालिसिस हम आप तक लेकर आए। जनरल UR 52 से 57, जनरल EWS 51 से 56। अब कुछ स्टूडेंट्स JOIT 817 की वीडियो में कमेंट मार रहे थे कि सर OBC BPL जैसे किसी ने अपने मार्क्स शेयर किए थे कि क्या मैं, अगर मेरे मार्क्स ज़्यादा है तो क्या मैं OBC UR में शिफ्ट हो जाऊँगा। देखिए शिफ्ट वही होते हैं जैसे आप किसी की कैटेगरी OBC अनरिजर्व्ड है ना, उसके बाद जैसे EWS अनरिजर्व्ड है, कोई SC अनरिजर्व्ड है, ये जितना भी अनरिजर्व्ड जहाँ भी लगा हुआ है, इनके मार्क्स अगर ज़्यादा हो रहे हैं, जनरल की कटअप के साथ मैच कर रहे हैं, लास्ट कटअप से ज़्यादा इनके मार्क्स आ रहे हैं, तो ये सर क्या हो जाते हैं, शिफ्ट हो जाते हैं। बाकी जो रिजर्व्ड कैटेगरी वाले जैसे SC BPL है, ये कभी भी शिफ्ट नहीं होते, जैसे SC BPL OBC BPL इस तरह से गाइज। तो गाइज लेटेस्ट अपडेट्स के लिए, नोटिफिकेशंस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। जल्दी हम लेटेस्ट अपडेट्स जो भी आएगी हम आप तक पहुंचाएंगे। थैंक यू।